वेरी ट्रू. आप कभी दैट सेंसिटिविटी इन प्रैक्टिस. सो ऑल ऑफ दीज आर द काइंड ऑफ एक्टिविटीज वी डू. नेक्स्ट वन, मिरर मिरर टेल अस ऑल. टीवीएस में माई सेल्फ, माई नेम इज उत्तरा. I am so tall, I am this, I have two brothers, I have this, da da da, ho gaya. Isme ab bachcha mirror mein dekh raha hai aur apne aap ko describe kar raha hai. Made their faces. Jo bachche ne mirror mein isne dekha, yahan pe Ranveer hai, ye hamara chota sa bachcha, use jo bhi dekha, Ranveer ne apne aap ko aise perceive kiya. Ye Ranveer ne apne aap ko banaya hai. You understand? So whatever he has made. Now in this, if I say ki Ranveer tumhara face purple to nahi hai, that will be so wrong. He's a small 3 year old. Usko bahut acha laga usne. This means if I ask a psychologist, he'll tell me this child is extremely creative. He's perceived himself so colorfully. Aap dekhiye isne apne aap ko kaise banaya. And he's actually like that. He totally enjoys life. So every child ne apne aap ko mirror mein dekha aur apne aap ko draw kiya. Theek hai? These are sight puddles. अब इसमें हमने क्या किया, साइट वर्ड्स होते हैं कुछ लाइक विच आर नॉट फोनेटिकली ट्रू, यू नो. सो दोज वर्ड्स हैव बीन रिटन ऑन दिस एंड द चिल्ड्रन आर जंपिंग ऑन देम एज द टीचर इज आस्किंग देम टू. एंड दिस वाज रेनी सीजन, सो देयर वर मेनी पडल्स. बच्चों को बड़ा मजा आता है पानी में कूद कूद के जाना. तो वी डिड इट इन द क्लास. दिस इज अ हाउस. अगेन यू कैन सी ऑल रिसाइकल्ड मटेरियल. प्रूव हुआ है that human beings, when they are close to nature, they are more calm, more relaxed and happier. Aap khud sochiye, pahad dekh ke kitni khushi hoti hai, pani dekh ke kitni khushi hoti hai, ocean dekh ke, ek immediate connection ho jata hai. Aap ped ko jaake, kabhi bhi ek ped ke pe aise hi haath rakh ke dekhega. Bachchon ko zarur karwaiye. We don't allow children to get cut flowers. We don't let them pluck the flowers. जो गिर जाते हैं फूल वो उठाना ठीक है. पेड़ों से भी एक वाइब आती है, जमीन से भी एक वाइब आती है. नंगे पैर चलना घास में कितना अच्छा लगता है, राइट. तो दैट इज ऑल अबाउट नेचर. सो वी डिलिबरेटली टेक देम आउट पूरे टाइम. अब हम सिर्फ यहाँ एक घंटे से बैठे हैं. आप में से कितनों को लग रहा है कि थोड़ा हिलना चाहिए? लग रहा है? हाथ रेज करिए, हिल लेते हैं फिर. चलिए खड़े बैठे रहना भी थोड़ा बोरिंग हो जाता है ना. ठीक है, अब जो मैं कहूंगी आपको करना है. ठीक है, जो मैं कर रही हूं वो नहीं करना है. ठीक है, व्हाट आई एम गोइंग टू से यू विल डू, व्हाट आई एम डूइंग यू विल नॉट डू. ओके, ऑलराइट. राइट हैंड अप, राइट हैंड अप, राइट हैंड डाउन, राइट हैंड इन फ्रंट, राइट हैंड डाउन, लेफ्ट हैंड अप, लेफ्ट हैंड डाउन. Shake your hand. आंखें बंद करिए, खोलिए, ओ बोलिए. मैंने तो कहा था ओ बोलिए, आप आ क्यों बोल रहे हैं? मैंने कहा था जो मैं कर रही हूं वो नहीं करना, जो मैं कह रही हूं वो करना. ठीक है, फिर से आंखें खोलिए, बंद करिए, बंद करिए, खोलिए, जोर से ताली बजाइए. गुड ऑडियंस, फीलिंग अ लिटिल बेटर. थोड़ी थोड़ी नींद उड़ी. अब सोचिए बच्चों को हम 8 घंटे बिठाते हैं क्लासरूम में और कहते हैं अब मैथ पढ़ो, अब इंग्लिश पढ़ो, अब हिंदी. इज दैट करेक्ट? बिल्कुल करेक्ट नहीं है. ये सब करना बहुत जरूरी है, राइट. ऑलराइट, लेट्स गो टू द नेक्स्ट स्लाइड. Maths, you want to make children read. How many of you parents read? None? Very few? So, first most important thing is, when you want children to read, there has to be a reading environment, either in the school or in the house. One of the two places has to have a reading environment. Kyunki bachcha school mein kam se kam 6 ghante to rehta hai. और बाकी जो दिन है उसमें 6 घंटे 8-10 घंटे घर में जागरा होता है, क्योंकि बच्चे 8 घंटे तो सोते भी हैं, छोटे बच्चे 10 घंटे भी सोते हैं. तो अगर आप घर में रीड नहीं करते हैं तो एटलीस्ट स्कूल में जो रीडिंग एनवायरनमेंट है उसको सपोर्ट करें.
Very good. You are like me. I would rather read the book than see the movie. But you know why movies are more preferred by children? It's a lot of impact. Audio, visual, sab kuch aa raha hai. Apna brain use karne ki zarurat nahi hai. Book mein kya hota hai? First, aapko proficiency honi chahiye to read. You should be able to put the words together and make them into sentences, convert it into a story, use your imagination. अब वो सब करने के लिए अगर आपको बचपन से नहीं कराया गया है तो जब आप बड़े हो जाते हैं वो बहुत मुश्किल है unless you are an exceptional person who takes on a new thing. So we would like you to do that with children today more than any time else. Gadgets have become a major problem and that is another area I am telling you जो हमारे को ऐसे हिट करेगा जैसे आज हमें ये pollution हिट कर रहा है. 10 साल पहले तक किसी को कोई परवाह नहीं थी इतनी. आज वो ये कंडीशन हो गई है दैट द अर्थ का टेम्परेचर अक्रॉस द वर्ल्ड हैज रिजन. ओशंस आर राइजिंग, फ्लड्स आर हैपनिंग, ग्लेशियर्स आर मेल्टिंग. द होल एनवायरमेंट इज चेंज्ड बिकॉज वी डिडंट बॉदर. सिमिलरली अगर आज हम गैजेट्स को वो दे देंगे वो हमारी लाइफ रूल करने लग जाएंगे जो ऑलरेडी कर रहे हैं कुछ हद तक. दैट फोन इन योर पॉकेट इज कंट्रोलिंग यू मोर देन यू कंट्रोलिंग दैट फोन. यस. सो व्हाट मेक्स अ गुड रीडर? Phonic awareness. That means to hear and to be able to convert into words. This is what we teach our children. जब हम sound, हम A B C D नहीं सिखाते हैं. A B C D सिखाते हैं. Blend सिखाते हैं. K L K L. Sh S H Sh. Sh से क्या word आते हैं? Not also जो शुरू में है, वो बीच में आता है तो क्या होता है? End में आता है तो क्या होता है? Okay? So we teach like that. Recognition, of course, of the alphabet. Motivation to read should want to, it should be exciting. Language skills अच्छे होने चाहिए हमारे. Concept of print होना चाहिए. When the book is printed, I should be able to understand that. It should not look like something sprinkled on a paper. So when I can do all that, I will read. If I can't do all that, no child is going to want to read. Next slide. नमस्कार. आज का जो प्रोग्राम है वो है टिकट टू हैप्पी पेरेंटिंग, जिसके अंदर जो हमारी सब्जेक्ट एक्सपर्ट हैं उत्तरा सिंह जो दिल्ली से आई हैं, उन्होंने टॉपिक लिया है कि आज के पेरेंट्स को क्या क्या प्रॉब्लम्स और क्या क्या दिक्कतें आती हैं. बच्चे जो हैं उनमें रीडिंग स्किल्स उनमें ज़्यादा अच्छी तरह से डेवलप नहीं हो रही हैं. बच्चे आजकल गैजेट एडिक्शन हो गई है, मोबाइल और फोन्स के बिना या टीवी के बिना वो रह नहीं पाते हैं. तो उन सब चीज़ों को पेरेंट्स किस तरीके से हैंडल करें, कैसे वो अपने बच्चों को रीडिंग की तरफ लेके जाएं, टीवी वॉचिंग कम करवाना शुरू करें, टीवी कम दिखाना शुरू करें, और टीवी कम दिखाना है और मोबाइल से उनको कैसे उस आदत से बाहर निकालना है, इसके बारे में वो पूरी डिस्कशन आज हमारे पेरेंट्स के साथ होने वाली है. और बहुत इंटरेक्टिव सेक्शन है जिसके अंदर पेरेंट्स भी सवाल पूछ रहे हैं और उनके जवाब भी दिए जा रहे हैं. पर्सनल इंक्वायरीज, अगर क्वेरीज आ रही हैं पेरेंट्स की तो उनको भी डील किया जा रहा है.